हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सभी कैसे हैं? आई होप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, गर्मियां पड़ने लगी हैं बहुत तेज और दोस्तों मटकियों में अंडे बच्चे हैं। तो इस तरह से सिचुएशन में हम क्या करें? तो दोस्तों अपने बर्ड की कॉलोनी में लगा दें कूलर या पंखा। इससे कॉलोनी में ठंडक बनी रहेगी और दोस्तों ब्रीडिंग भी अगर हो रही है तो इससे हमारे बर्ड के कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। कूलर लगा हुआ है तो ब्रीडिंग चलती रहे, इससे कोई भी मतलब नहीं है। हालांकि आप अपने बर्ड की ब्रीडिंग बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि दोस्तों गर्मियाँ इस बार पड़ने वाली हैं बहुत ज़ोरों से। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग।